चेयरमैन साहब से बात करनी थी बड़ी मुश्किल से 10:30 बजे चेयरमैन साहब आए। अब वो बोलते हैं वहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ बैठे हैं ना अंदर कि भाई जब हमारे सचिव साहब आएंगे उनसे मिल के बात कर लेना। तो अभी तक तो मेरे को लगता नहीं कि 11:30 बजे का टाइम हो चुका है, 1-1.5 घंटा हो चुका है और लोग सारे परेशान हैं। हम लोग सुबह 8:30 बजे के खड़े हैं यहाँ पे। तो कोई ऐसी सुविधा नहीं है कि भाई किसी ने इस तरह का गाइड नहीं किया कि भाई ये चीज़ है जी, कोई ये बता नहीं रहा कि भाई क्या चीज़ है। इतनी लापरवाह मेरे को नहीं लगता कि भाई इस चीज़ से हम लोग सब लोग परेशान हैं। जितने भी लोग आए हैं कम से कम कोई 100-150 लोग आए हैं, सब लोग परेशान होंगे इस चक्कर में। तो कोई तो आए, कोई तो बात करे, कुछ तो बोले। अगर हाई कोर्ट का डिसीजन है, चलो सब लोग को पता है कि भाई हाई कोर्ट किसी भी बड़ा नहीं है, चलो डिसीजन है जो भी है। पर ये थोड़ा कि भाई 6 बजे आप मेल पे मतलब अपनी साइट पे नोटिस डाल रहे हैं कि भाई ये चीज़ है और उसके बावजूद भी इतने लोग, सब लोग इतनी दूर दूर से आ रहे हैं। कोई रामपुर से है, रोडू से है, कोई शिमला से है, सिरमौर से है, बहुत जगह से आए हैं और सभी लोग परेशान इसी बात पे। कोई तो अधिकारी आए, कोई तो सचिव आए, कोई तो चेयरमैन साहब ही आ जाए, कोई तो बात करके सिर्फ सेटिस्फाई कर दे कि भाई किस वजह से ये हुआ है, किस वजह से ये दिक्कत आई है लोगों को। तो नेक्स्ट के लिए भी यही दिक्कत है कि भाई नेक्स्ट कब होगा, कब करवाएंगे, होगा नहीं होगा क्या है। अब ये इस चीज़ का कोई भी पता नहीं, कोई भी बात सुन के ही कोई राजी नहीं है। बाकी तो चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो देख सकते हैं किस तरह से असमंजस भरी स्थिति यहाँ पर बनी हुई है, किस तरह से अभ्यर्थी परेशान हो रहे हैं, किस तरह से लोग यहाँ पर परेशान हो रहे हैं। जी मैम, आपको स्वागत करेंगे, आपका नाम बताएं। मेरा नाम रेनू है और मैं शिमला से आई हूँ। और हम जब आप भी कल ही आए हैं? हाँ जी, हम कल आ चुके हैं। और जैसे ही हम यहाँ पहुँचे घुमारवी के आसपास, तब हमने नोटिफिकेशन पढ़ी और उसमें हमें पता चलता है कि जी इस पर स्टे लग चुका है। पर सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि एकदम से ऐसे डिसीज़न लेते हो कि हम ना आगे के रहे ना पीछे के रहे। अब हमारा मैक्सिमम सबका नॉर्मली सा खर्चा 3,000 के आसपास बैठ जाता है एक स्टूडेंट का। 300 आए हैं, तकरीबन 9-10 लाख के आसपास। ठीक है, मैं इतना पूछना चाहूँगी कि फिर हमें कौन पैसे देंगे? हम सबके पेरेंट्स ना HS बैठे हैं ना IAS बैठे हैं। हम किसानों के घर से हैं और हम इतना पैसा अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम बार बार आते रहें। चलो इनका डिसीज़न आया, हम मानते हैं, ठीक है डिसीज़न ठीक है, पर एकदम आप हमारे ऊपर थोप दो, वो चीज़ गलत है। अब हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं, चलो पिछले कल आया, ये 28 से कर देते, आज के लिए लेते तो चलो एक दिन का गैप मिलता है सोचने के लिए कि नहीं जाना है अभी। अब कल को ये फिर ये करेंगे कि फिर से डाल देंगे शाम के टाइम 9 बजे कि कल आप टाइपिंग के आ जाओ। अब 500 किलोमीटर रामपुर से इतना नहीं पहुंच पाता है इंसान एकदम से। तो बस यही कहना चाहूँगी जयराम सरकार से कि हम सबके पेरेंट्स इतने रिच नहीं हैं। हम किसान फैमिली से हैं, हमारे पेरेंट्स ना HS बैठे हुए हैं ना IAS बैठे हुए हैं, ना इतनी उनकी सैलरी है। मुश्किल से किसी के 2 हफ्ते में इतने कमाई बन पाती है, किसी की महीने की सेविंग है। तो हमारे साथ ये सब चीज़ें ना करें। मांग क्या रहेगी सरकार से, आयोग से? यही है कि अभी देखो चेयरमैन साहब इनको बोला है कि आप बात कीजिए, ये बात करने को तैयार नहीं है। सरकार कोई इनिशिएटिव नहीं ले रही है। अब हम जैसे कि इन्होंने बोला, सर ने बोला कि हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ होना चाहिए, हर बच्चों के लिए होना चाहिए, वहाँ पे फैसिलिटी होनी चाहिए कि वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में ही वहाँ पे जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए। अब हम उसके लिए इवैल्यूएशन होती है, फिर यहाँ पे पहुँचो, टाइपिंग है, फिर यहाँ पे पहुँचो, 4 पोस्ट है, फिर यहाँ पे पहुँचो, मन मर्जी के रेट्स लगे हैं और होटल रूम सब चीज़ों के खाना। अब 3,000 है, अब मैं 3,000 है, अब मैं फिर नेक्स्ट टाइम आऊँगी 3,000 मैं कहाँ से लाऊँ? ठीक है सर, हमारे को बुरी तरह से टॉलरेट किया जा रहा है। सुबह 8:30 बजे के आए हम यहाँ पे। जैसे हम यहाँ पर इतनी बारिश हुई, यहाँ देख रहे हैं आप, कहीं रेन शेल्टर गेट से अंदर हमारे को मना कर दिया। गेट से अंदर हम जा नहीं सकते। इन पेड़ के नीचे खड़े थे हम, बारिश हो रही थी, गाड़ियाँ लोगों की है, हम गाड़ियों में बैठ नहीं सकते, पेड़ के नीचे थे, बारिश हो रही थी, जा सकते थे। की व्यवस्था गार्ड साहब ने बोला कि 9:30 बजे सेक्रेटरी साहब आएंगे। मैं कहा ठीक है, हम बात करेंगे। फिर चेयरमैन साहब आए। हम यहाँ से इतने स्टूडेंट में से 100-150 स्टूडेंट, सिर्फ हम, चलो ज़्यादा कुछ नहीं होगा, 5 स्टूडेंट हम अंदर गए। मुझे चेयरमैन साहब से बात कर और इतनी गंदी तरह से बात कर रहे हैं। हम अंदर नहीं जा सकते, ऐसा नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, बदतमीज़ कर रहे हैं इनको बात करने के अंदर। बहुत कोई ये तरीका थोड़ी होता कोई, उस तरह से बात की जा रही है अंदर। फिर चेयरमैन साहब ने नहीं मिलता, जाओ बाहर जाओ, आप सेक्रेटरी साहब से बात करो। और हम बाहर आ गए। अभी सेक्रेटरी साहब अभी क्या 12 बज गए, अब तो 11:30 12 बजे सेक्रेटरी साहब अभी नहीं पहुँचे, 11:30 हो गए। और कल का दिन, कल सुबह मैं 9 बजे शिमला से चला हूँ। कल का पूरा दिन मेरा लग गया, 12 बजे है, पूरा दिन लग गया। कल 28 तारीख है, 29 तारीख को मेरा फिर एग्ज़ाम है क्लरिकल का शिमला में। 2 दिन मेरे सफ़र में गए और उसके बाद जो फर्दर एग्ज़ाम आ गए, फिर मैं जो नेक्स्ट डेट आएगी फिर मैं टाइपिंग के लिए आऊँगा, फिर 2 दिन फिर लगेंगे। और मेरे 3,000 अभी खर्च हो गए, 3,000 और खर्च हो गए, वो भी बस में। अगर मेरे को कभी कुछ हो गया, मेरे को इमरजेंसी में आना पड़े, कहीं चला, कुछ भी हो सकता है, तो क्या करूँगा मैं? 10,000 3,000 भी ठोक दिए, 10,000 और डाल दूँगा बाद में। 15-20 हज़ार रुपये खर्च करके आ रहा हूँ।
इतनी दिक्कत हो रही है, ऊपर से यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा बना के रखा हो, यहाँ पे है नहीं, कुछ नहीं, बंदों के लिए खड़े नहीं रह सकते, कहाँ जाएंगे, पेड़ के नीचे थोड़ी रह सकते, इतनी बारिश हो रही है कल से, तो हमारी तो हालत खराब हो रही है इतनी गर्मी में। अब चेयरमैन साहब इतने लापरवाह है, अभी देखो ये चलो उनको पता है, कल मैंने नोटिफिकेशन निकाल दी, बच्चे आए हुए हैं, कुछ ना कोई तो बात करेगा, इतने एक IAS ऑफिसर को इतना पता तो होता ही है कि भाई अगर एक इंस्टेंट मुद्दा उठा है तो इंस्टेंट जो है कुछ ना कुछ तो इसमें होगा, हैपनिंग तो होगी। उनको पता है शिमला से बच्चे रात को ही आएंगे, सुबह कोई नहीं पहुंचता, 9 बजे के लिए शिमला से कोई नहीं आ सकता, आएगा भी तो उसके हाथ नहीं चलेगा, यहाँ पे थक जाएगा बुरी तरह से, तो हमारे को शाम को आना पड़ता है। अभी देखो यहाँ पे अभी 12 बज चुके हैं, चेयरमैन साहब अभी नहीं आए, अब आज का दिन हमारा ख़त्म है, आज रात को हमारे को फिर से रूम लेना पड़ेगा, अब रात को नहीं जा सकते। अब इतना खर्चा करवा रहे, कौन देगा इतना खर्चा? बिल्कुल बिल्कुल 200 किलोमीटर बहुत दूर होता है, तो रोडों से आए आप हुए हम। समझ रहे हैं किस तरह की स्थिति, किस तरह की तनावपूर्ण स्थिति इस समय कर्मचारी चयन आयोग के बाहर बनी हुई है, किस तरह से यहाँ पर अभ्यर्थियों को हताश होना पड़ रहा है। सार में बताऊँ तो कल सुबह 9 बजे के चले हुए हैं, कल सवेरे से चले हुए हैं अभ्यर्थी, जैसे ही रास्ते में पहुँचते हैं नोटिफिकेशन आती है कि आपका टाइपिंग परीक्षा नहीं होगी, बीच बाजार में फंस जाते हैं अभ्यर्थी, ना आगे पीछा, आगे कुआं पीछे खाई वाली स्थिति इनकी बन जाती है। पैसा खर्च हो चुका है, घर से निकल चुके हैं, लेकिन बावजूद इसके फल नहीं मिलेगा, टेस्ट नहीं दिया जाएगा। और अभी अभ्यर्थी यहाँ पर अगर मिलने की बात कर रहे हैं कर्मचारियों से, अधिकारियों से, तो वो भी मिल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि अधिकारियों का कहना है कि वो नहीं मिलेंगे, बाहर नहीं आएंगे। तो क्या कुछ बड़ा सवाल ये बनता है कि कब तक अभ्यर्थियों को इसी तरह से अपने पैसे खर्च करके यहाँ पर आना पड़ेगा, कब तक इसी तरह से आकस्मिक लिए गए निर्णयों का खामियाजा अभ्यर्थियों को भुगतना पड़ेगा, और कब जाकर आयोग के ये अधिकारी सही तरीके से बात करके अभ्यर्थियों को सही तरीके से गाइड करेंगे। ये तमाम सवाल यहाँ पर देखने को आते हैं। कब जाकर इन सवालों का जवाब मिलेगा, कब जाकर सरकार जागेगी, कब जाकर आयोग फैसला लेगा, कब जाकर सरकार के नुमाइंदे लोगों के हित में कार्य करेंगे, ये सारे के सारे सवाल इस कृत्य से देखने को मिलते हैं। आप देखते हैं लाइव टाइम टीवी। मैं शिवम शर्मा, एक एप्लीकेशन लिखी हुई है पल पल की अपडेट्स, ये हमने चेयरमैन साहब के लिए एप्लीकेशन लिखी हुई है। इसमें या तो हम लोगों का जो जितने लोग यहाँ पे है उनका खर्चा वापस किया जाए, या उनके मैं कहा आज चेयरमैन साहब अभी तक नहीं आए, मैं कहा या उनके या जो आज आए हैं उनके टेस्ट ले लो, या फिर उसके बाद अगर आप नहीं कर सकते तो अभी अगर 6 तक स्टे लगा, अगर हम 6 तारीख को फिर से आएंगे, एक हफ्ते में हमारे पास 6-8 हज़ार रुपये इकट्ठा नहीं होता किसी के पास। तो हमने ये लिखा हुआ कि अगर उसके बाद भी जो है अब जब अगली डेट आएगी और हम जो है जब सब निपट जाएंगे, उसके बाद लास्ट में हमारे को बुलाया जाए। इतने जल्दी इतना खर्चा नहीं उठा सकते हम, इंस्टेंट खर्चा हमारे को लिमिटेड खर्चा मिलता है, लिमिटेड चलता है, स्टूडेंट आदमी है। ये मांगे हैं अभ्यर्थियों की, या तो पैसा दिया जाए, या तो व्यवस्था ऐसी की जाए कि इनका पैसा खर्च ना किया जाए, इनके नज़दीकी में इनके टाइपिंग केंद्र बनाए जाएं, या अन्य कोई यहाँ पर सुविधा दी जाए आयोग की तरफ से, सरकार की ओर से, कि इस तरह का कृत्य दोबारा यहाँ पर देखने को ना मिले। आप देखते रहें लाइव टाइम टीवी। मैं शिवम शर्मा आपको पल पल के अपडेट्स दिखाता रहूँगा, बताता रहूँगा हमीरपुर जिले में क्या कुछ खास चल रहा है। आप अपने घरों पर स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और खुश रहें। धन्यवाद।